हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मेरे पास एक फ़ोन है जो कि एक दुकानदार भाई ने मेरे पास भेजा है। ये ख़ुद भी टेक्नीशियन है और इसका कहना था कि इस फ़ोन में रिंगर प्रॉब्लम है, ये सॉल्व नहीं हो रही, तो इसके साथ कुछ कीजिए, इसको सॉल्व कीजिए। तो इस फ़ोन को अभी मैं आप लोग के सामने चेक करूँगा और फिर इसको आप लोगों के सामने ही रिपेयर करूँगा और देखेंगे कि इसका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं जो है ना इसका ओरिजिनल साउंड ऑन करता हूँ। तो आप लोग देख सकते हो वीडियो का ओरिजिनल साउंड ऑन हो गया है तकरीबन। तो यहाँ पर किसी किस्म का साउंड नहीं है, यानी इस पर किसी किस्म का ट्यून वगैरह नहीं बज रहा, मतलब ये इसका रिंगर जो है ये काम नहीं कर रहा। तो अभी इसी फ़ोन को हम रिपेयर करेंगे आप लोगों के सामने स्टेप बाय स्टेप करके, जो बिगिनर है, ताकि उनको भी समझ आ जाए कि अगर आप लोगों के पास ऐसा प्रॉब्लम आ जाए, कोई भी फ़ोन हो और इसमें रिंगर प्रॉब्लम हो, तो उसको आप लोगों ने कैसे फिक्स करना है। तो सबसे पहले आप लोगों ने अपने फ़ोन को डिसअसेंबल करना है। मेरे लिए तो सिंपल ये है कि ये पहले से ही इस पर कोई स्क्रू वगैरह नहीं लगा हुआ है। तो ये फ़ोन जो है ना मैंने डिसअसेंबल कर दिया है। ये दो पॉइंट जो है इसको आप लोग देख सकते हो, ये रिंगर पॉइंट है, एक रिंगर नेगेटिव है और एक रिंगर पॉजिटिव पॉइंट है, और ये है इस फ़ोन का रिंगर, इसको आप लोग देख सकते हो। इस पर पहले से किसी ने काम किया है, कोशिश किया है कि इसको ओके करे, लेकिन शायद उनसे नहीं हो पाया या उनके समझ में नहीं आया। तो उसने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि इस पर वीडियो बना दीजिए ताकि मुझे पता चल जाए कि मुझसे कहाँ पर गलती हो रही थी। तो सबसे पहले आप लोगों ने अपने मल्टीमीटर को कूल मोड पर रख के इन पॉइंट की टेस्टिंग करना है। तो ये नेगेटिव पॉइंट जो है इसका बिल्कुल ओके है, और ये पॉजिटिव पॉइंट जो है ये ब्रेक है, ये इसका काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये पॉजिटिव पॉइंट इसका बिल्कुल ब्रेक है, ये काम नहीं कर रहा। तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, इस सर्किट के अंदर ही इस पॉजिटिव पॉइंट को चेक करना है कि इसकी कनेक्टिविटी, ये जो कनेक्टर है यहाँ तक बहाल है कि नहीं। तो जो पॉजिटिव पॉइंट ब्रेक है आप उसी पर अपने मल्टीमीटर को रखेंगे और यहाँ पर इसको देखेंगे। यहाँ पर जब भी मीटर पर बजर ऑप्शन आ जाए तो समझ लेना, ये आप लोग देख सकते हो यहाँ पे बीप साउंड भी बज रही है, और यह साइड में मीटर पर आप लोग देख भी सकते हो। तो इसका मतलब ये है कि इस कनेक्टर में जो ये पॉइंट है, ये जो चार्जिंग सर्किट है, इसमें जो रिंगर पॉइंट है कनेक्टर तक बिल्कुल ओके है, ये बिल्कुल क्लियर है। अभी इसके बाद हमने क्या करना है, इसको निकालना है। ये इसका लॉन्ग स्टेप है और ये है इसका मेन जो पीसीबी वाला बोर्ड जो होता है वही है, वो जो पीसीबी के अंदर मेन जैक लगा हुआ है, ये वही जैक है, सॉरी। तो चलो हम स्कीमेटिक डायग्राम की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इसका जो पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट इस जैक में कहाँ पर है। तो सबसे पहले हम वोनियो को ओपन करते हैं। तो यहाँ मैं वोनियो पर आ गया। यहाँ पे सिंपली हमने सैमसंग को सर्च करना है। सैमसंग में सर्च करने के बाद हम ए सीरीज़ को सर्च करेंगे और ए सीरीज़ में इसको 315 मेरे ख्याल से इसका मॉडल नेम है, ठीक है, A31 जो है। और इसमें हम एयर स्पीकर, माइक और रिंगर पॉइंट वाला यही डायग्राम ओपन करेंगे। तो आप लोग देख सकते हो ये आप लोग के सामने ही ओपन हो रहा है। तो अभी कुछ ही देर में ये क्लियर हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। ये आप लोग देख सकते हो ये स्कीमेटिक डायग्राम ओपन हो गया है, और ये नीचे दो पॉइंट है, ठीक है जी। एक नेगेटिव है रिंगर आउट N और रिंगर आउट P। ये जो पॉजिटिव पॉइंट था ये ब्रेक था, तो इसका मतलब ये है कि ये पॉजिटिव पॉइंट यहाँ से है। ये पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा जो है ये दोनों एक पॉइंट है, और पांचवा और छठा एक पॉइंट है, ठीक है जी। जो तीसरा और चौथा पॉइंट है ये रिंगर का पॉजिटिव पॉइंट है। तो अभी हमने क्या करना है, सिंपली हमने कुछ भी नहीं करना है, जस्ट एक जंपर लेना है यहाँ से। पहले यहाँ पर हम कनेक्टिविटी चेक करेंगे कि यहाँ पे कनेक्टिविटी मौजूद है कि नहीं। अगर यहाँ पर कनेक्टिविटी मौजूद है तो इसका मतलब ये है कि इस लॉन्ग स्टेप में प्रॉब्लम है। तो हमने सिंपली यहाँ से जंपर उठाना है और सीधा जाके वहाँ पे लगा देना है, ठीक है जी, और कुछ नहीं करना है, जस्ट सिंपल है। हमने यहाँ से जंपर उठाना है और सीधा जाके उस पॉजिटिव पॉइंट को देना है। बीच में जितने भी कन्फ्यूजन होगी वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है जी। कहीं पे पॉइंट ब्रेक वगैरह था तो साइड में मैंने माइक्रोस्कोप स्क्रीन भी ऑन किया है, जिसको आप लोग देख सकते हो। इसमें कोशिश की है मैंने से कि थोड़ा सा आप लोग को बड़ा दिखे। तो आप लोग देख सकते हो
ये इस पॉइंट पर मैंने PPD पेस्ट लगा दिया है। अगर आप बारीक किसी जगह पे बारीक जंपर लगाते हो तो उसके वहाँ पर सोल्डरिंग वायर जो होता है उसको यूज़ ना कीजिए, जो सोल्डरिंग PPD पेस्ट होता है उसको यूज़ कीजिए, ताकि आपका जंपर और आपका काम बिल्कुल सही और साफ़ तरीके से बने। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये हो गया है, ठीक है। ये जंपर तकरीबन लग गया है। इसको थोड़ा सा और मजबूत करना है ताकि फिर ये जल्दी उखड़ ना जाए। तो इसको आप लोग देख सकते हो, इसको मैंने यहाँ पर लगा दिया है। अभी सिंपली हमने क्या करना है, इस कनेक्टर को वापस इसी जगह पर बिठा देना है, ठीक है जी। ये कनेक्टर अपनी जगह पर बैठ गया है। अभी सिंपली हमने क्या करना है, इस जंपर को यहाँ पर लाके ये जो रिंगर पॉइंट होते हैं इसी रिंगर पॉइंट के साथ हम इसको कनेक्ट करेंगे और इसको यहाँ पर हम एक जंपर लगा देंगे इसको कनेक्ट करके, ठीक है जी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, इसको मैंने जो है ना क्या कर दिया है, यहाँ पर माइक्रोस्कोप के स्क्रीन में आप लोग देख सकते हो, आप लोग को वाज़ेह दिखाई देगा कि यहाँ पर मैं जंपर लगाऊंगा, ठीक है जी। अभी जो रिंगर पॉजिटिव पॉइंट काम नहीं कर रहा था वहाँ पे हमने जंपर लगा दिया है, ठीक है जी। क्लियर हो गया, ओके। इसके बाद हमने क्या करना है, आप लोग इसको मीटर पर भी चेक कर सकते हो, या फिर जो है ना सीधा जंपर जो है ना रिंगर लगा के आप लोग इसको टेस्ट कर सकते हो और देख सकते हो कि ये जो हमारा प्रॉब्लम है ये सॉल्व हुआ है कि नहीं। तो हमने सबसे पहले इसको मल्टीमीटर पर चेक करना है, ठीक है जी। तो मल्टीमीटर पर चेक करने के लिए एक पॉइंट को हमने ग्राउंड पर रख दिया और दूसरा हमने इस पॉजिटिव पॉइंट पर रख दिया जो पहले काम नहीं कर रहा था। अभी हम देखेंगे कि ये काम कर रहा है कि नहीं। तो आप लोग देख सकते हो बिल्कुल करेक्ट बेस्ट है, ये बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है और इस दोनों पॉइंट की कनेक्टिविटी सेम एक जैसी है, 419 सॉरी, ओके। इसके बाद हमने क्या करना है, अभी हमने इसको आपस में चेक करना है ये पॉइंट दोनों शार्ट तो नहीं हुए है, क्योंकि वहाँ पे बारीक जंपर था, अक्सर औकात ये बीच में शार्ट भी हो जाते। तो सबसे पहले हमने जो है ना इसकी सफाई करनी है। मैं हमेशा हर वीडियो में आप लोग को कहता हूँ कि काम करने के बाद आप लोगों ने उस जगह को साफ़ करना है, क्लियर करना है, ताकि कोई और बंदा इसको खोले तो उसको ये ना लगे कि ये किस जुगाड़ी ने किया हुआ है, ठीक है जी। तो ये हो गया क्लियर। अभी हम इस फ़ोन को वापस असेंबल करते हैं, फ़ोन को ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद डायरेक्टली हम इसको चेक करेंगे और देखेंगे कि हमारा जो रिंगर है वो काम कर रहा है कि नहीं। तो आई होप हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गया होगा। अगर वीडियो आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता दीजिए कि आप लोगों ने इन वीडियो से क्या सीखा, ओके। तो ये फ़ोन ऑन हो रहा है और अभी कुछ ही देर में ये फ़ोन कंप्लीट ऑन हो जाएगा। मेरे जितने भी वीडियोस होते हैं, मेरे सारे वीडियोस का मतलब यही होता है कि आप इनसे कुछ ना कुछ सीखें। तो आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना है कि आपके लिए वीडियो कैसी रही, हेल्पफुल थी या नहीं, ओके। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है और आप लोग चाहते हो कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं तो सेम आप मुझे व्हाट्सअप ग्रुप में भी बता सकते हो और यहाँ कमेंट सेक्शन में भी इसको बता सकते हो कि सर इस टॉपिक पर एक वीडियो बना दीजिए। तो मैं कोशिश करूँगा कि उस टॉपिक पर एक वीडियो बनाऊँ। तो मेरा फ़ोन जो है वो कंप्लीट ऑन हो गया है, आप लोग देख सकते हो इसको, ओके। फ़ोन ऑन हो गया है, ठीक है जी। अभी हमने जाना है सेटिंग में और इसका जो साउंड है उसको चेक करना है, ठीक है जी। तो इसके साउंड को चेक करेंगे। यहाँ पे मैं जो है ना इसका ओरिजिनल साउंड ऑन करता हूँ, ठीक है जी। आप लोग देख सकते हो इस पर साउंड आ रहा है बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी बेस्ट थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अपने दुआओं में ज़रूर याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।